बिना साउंड के सिस्टम बजती है। तब सामने वाला सिस्टम बंद कर देता है। बिना साउंड से कड़ी वाला बिना साउंड नामी कापी है। अरे कौन भौंक रहा है ये बदतमीज? बिना साउंड के झटके सबसे हटके। सिग्मा साउंड ब्रांड है ब्रांड। बेटा झूला झूल लेकिन बिना साउंड को मत भूल। भावेश मुझे पसंद करने वाले करोड़ों लोग हैं बाहर। उससे बोल हिम्मत है तो हाथ लगाए।